बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज बनेगी बहुत ही मज़े की रेसिपी। आज तो बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। ये रेसिपी माएँ ज़रूर बनाएं। ये रेसिपी आज की जो मैं बना रही हूँ, आज मैं बना रही हूँ पोटैटो जिंगर फ्राइज़। बहुत मज़े के और क्रिस्पी बनेंगे। कम खर्च में घर में बनाएं, लाजमी ये रेसिपी बनाएं और उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मेरे पास है पोटैटो। ये मैंने अच्छे तरीके से इनको वॉश कर लिया है। छीलने भी सबको आते हैं और इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लें आप सब। इस तरीके से एक मैं आपको काट कर और दिखा देती हूँ इसके जो फ्राइज़ हैं हमने कैसे काटे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से हम इसको पतले पतले स्लाइसिस में काट लेंगे। ये देखिए आपके सामने मैं ये सारी डिटेल से आपको बताऊंगी। सारी रेसिपी पूरी देखनी है, इसकी बिल्कुल नहीं करनी, ताकि आपकी जो रेसिपी है आज पोटैटो जिंगर फ्राइज़ की बहुत मज़े की बने। बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे ये रेसिपी जो आप बनाएंगी तो खाकर। आप लोग ये टिफ़िन में भी दे सकते हैं बच्चों को। घर में कोई पार्टी है, दावत है, कोई सालगिरह है बच्चों की, तब भी इवेंट पे बना सकते हैं। तो इसी तरीके से आपने ये सारे फ्राइज़ काट लेने हैं। ये देखिए मैंने काट कर इसीलिए रखे हुए आपको एक एक पीस। तो अब आगे स्टेप जो है वो हम बताएंगे आपको, मैं बताऊंगी कैसे करना है। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। रेसिपी को स्टार्ट करने से सबसे पहले हमने एक बोल ले लेना है। इसके अंदर हम करेंगे मैदा डालेंगे। सबसे पहले 1 कप मैंने मैदा लिया है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसकी हम पेस्ट बनाएंगे। इसके अंदर सबसे पहले हम कुछ स्पाइसेस डालेंगे। मैं 1 अदद ये नमक का टीस्पून डालूंगी और थोड़ा सा हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। आपके पास पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं। इससे बहुत मज़े का पोटैटो जिंगर जो है इसके अंदर क्रिस्प आएगा, मज़ा आएगा। तो इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। हल्की सी आप लोग रेड चिली भी डाल सकते हैं इसके अंदर थोड़ी सी टेस्ट के लिए, बिल्कुल हल्की सी। बस इसके अंदर हल्का सा पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे इसको। आहिस्ता आहिस्ता से हम इसके अंदर पानी डालेंगे, एकदम बिल्कुल नहीं डालना। तो अब हमने इसकी एक पेस्ट बना लिया है मैदे का। इसके अंदर मैंने नमक और लहसुन का पेस्ट डाला है। ये देखिए इतना आप लोग बनाए, इतना थिक होना चाहिए ये। अब इसके अंदर हम सबसे पहले ये आलू डिप करेंगे इस तरीके से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके साथ साथ ही जितने भी मेरे बहन भाई चैनल पर नए आए हैं तो अभी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल का बटन है वो लाजमी प्रेस करें। तो अब इसके अंदर हमने डिप कर लिया। ये देखिए इस तरीके से पेस्ट के अंदर हम इसको अच्छे तरीके से डिप करेंगे। अब हम करेंगे अगला स्टेप है जो, एक प्लेट में मैंने ले लिया है ड्राई मैदा, खुश्क मैदा। अब इसके अंदर बनेंगे मज़े के जिंगर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छे तरीके से वीडियो को पूरा देखें। और रमज़ान भी आ रहा है माशाल्लाह से, आप लोग ये रेसिपी लाजमी रमज़ान में भी बनाए। बस इस तरीके से हम इसको हाथ की मदद से, हल्के हाथ से आपने इसके जिंगर बनाने हैं। ये देखिए बहुत ज़्यादा हमने इसको दबाना नहीं है। माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह, देखिए ये इसके जिंगर बन रहे हैं। बस इसी तरीके से हमने सारे निकाल कर प्लेट में रख लेने हैं। माशाल्लाह से मैंने अच्छे तरीके से इसके जो जिंगर है वो बन चुके हैं। तो आइए इनको अब फ्राई करते हैं। पैन मैंने रख दिया है। तो अब घी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। तो इसके अंदर हम डाल देंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक एक करके पोटैटो जिंगर फ्राइज़। इस तरीके से ये देखिए KFC स्टाइल में आप लोग भूल जाएंगे। घर में आप लोग ये इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे बड़े सब बहुत खुश होंगे और सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अब इसको हम दरमियानी आंच पर फ्राई करेंगे। अब माशाल्लाह से हमारे जो जिंगर है बहुत अच्छे तरीके से, ये देखिए माशाल्लाह इसकी लुक आप लोग देखें, बिल्कुल ये जिंगर बन चुके हैं। तो इनको हम फ्राई करेंगे तकरीबन जब तक ये गोल्डन नहीं हो जाते। अब इनको मैं पलट दूंगी आहिस्ता आहिस्ता से, आप लोग इनको पलटते जाएं। ये देखिए इनका जो कलर है वो चेंज हो रहा है, गोल्डन हो रहा है। अब माशाल्लाह से ये बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। मैंने दरमियानी आंच पर इनको फ्राई किया है ताकि ये जो आलू है हमारे इस अच्छे तरीके से पक भी जाए, अंदर से कुक हो जाए। अब इनको हम निकाल लेंगे। बस ये बिल्कुल अच्छे परफेक्ट हो चुके हैं। आज मैंने आपको पोटैटो जिंगर फ्राइज़ बनाना सिखाया KFC स्टाइल में, घर में बहुत मज़े के और शानदार रेसिपी बताई है। इंशाल्लाह बहुत पसंद आई होगी। दुआ में याद रखिए, कमेंट करके फीडबैक में लाजमी बताएं। नई रेसिपी लेके दोबारा हाजिर होंगी आपकी खिदमत में। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।